प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर प्रभा ग्रंथ में पेज नंबर दो और दो पेज के ऊपर 29 नंबर का शीर्षक है क्या है उपाध्याय के मत में शंका और समाधान बराबर उपाध्याय के मत में धर्मी ज्ञानवादि क्या करते हैं शंका शंका करते फिर उसका समाधान देंगे बगा उपाध्याय के मत में यह शंका होवे है उपाध्याय के मत में यह शंका होती है क्या जिस पदार्थ से ऐन्द्रिय संबंध होवे तदगोच ही वृत्ति होवे है यह नियम है घट के साथ यदि इंद्रिय का संबंध है घट गोचर होगी घट के साथ इंद्रिय का संबंध हो और पट को विषय करने वाली वृत्ति हो ऐसा तो हो नहीं सकता तो जिस पदार्थ पदार्थ से इस से संबंध होवे तथोचर वृत्ति होगी यह नियम है अन्य से इंद्रिय के संबंध अन्य गोचर वृत्ति होवे तो घट से इंद्रिय के संबंध थे गोचर भी नहीं? यदि अन्य के साथ इंद्रिय का संबंध होने पर भी अन्य दूसरे पदार्थ की आकार होगी होगी, तो घट के साथ इंद्रिया मटाकार वृत्ति होनी चाहिए होती है क्या नहीं होती है। कहे? एक पदार्थ से इंद्रिय का संबंध हुए सकल पदार्थ गोचर वृत्ति की आपत्ति से आपत्ति प्राप्ति प्राप्ति से सकल पुरुष अनायास्ते सर्वज्ञ हुए चाहिए एक पदार्थ के साथ इंद्रिय का संबंध हुआ उसके कारण सभी पदार्थ कार यदि सबको जानने वाले एक पदार्थ से का संबंध हुए सकल पदार्थ गोचर वृत्ति की आपत्ति से प्राप्ति से सकल पुरुष सर्वज्ञ हुए चाहिए होते क्या नहीं इसका मतलब एक पदार्थ के साथ इंद्रिय संयोग हो तो उससे क्या वृत्ति हो सकती है अन्य नहीं होगी याते अन्य पदार्थ से इंद्रिय के संबंध ते अन्य पदार्थ के साथ क्या इंद्रिय का जब संबंध होगा तब उससे अन्य पदार्थ से इंद्रिय के संबंध थे अन्य गोचर वृत्ति संभवे घटा घट गट के साथ इंद्रिय का संबंध हो तो पट को विषय करने वाली वृत्ति हो नहीं सकती अन्य गोचर वृत्ति संभव ही नहीं किंतु जासे इंद्रिय का संबंध होवे तद गोचरी वृत्ति हो, हो जिसके साथ इंद्रिय का संबंध है कि नहीं तदगोचर उसको विषय करने वाली ही होगी क्या किंतु जासे इंद्रिय का संबंध होवे तद गोचरी वृत्ति होवे और उपाध्याय मत में रज्जु शुक्ति आदि कण से नेत्र संयोग उत्पन्न हुई वृत्ति सर्परस्तादि गोचर मानी सो संभव ही नहीं और उपाध्याय ने क्या किया रज्जु शुक्ति आदि कन से नेत्र संयोग नेत्र का संयोग किसके साथ माना रज्जु के साथ या शुक्ति के साथ और उससे उस इंद्रिय के संबंध से जो तो वृत्ति उत्पन्न हुई उसका विषय क्या माना सर्व रजत मतलब संबंध हुआ अन्य के साथ और वृत्ति हो गई अन्य को विषय करने वाली ऐसा माना है किसने उपाध्याय ने जबकि वो ठीक नहीं क्योंकि वैसा होने लगेगा तो सब लोग सर्वज्ञ होने लगेंगे और उपाध्याय मत ने आदि कर्ण से नेत्र संयोगते उत्पन्न हुई वृत्ति सर प्रस्तादी चरमानी सो संभवे नहीं समझ में आया ये शंका की उपाध्याय की मत में धर्मी ज्ञानवादी ने उस शंका का उत्तर दे रहा है उपाध्याय या शंका का यह समाधान है क्या स्व संबंधते और स्व-तादात स्वदत्म वाले से इंद्रिय संबंधते स्वगोचर वृत्ति हो गए देखो मार्ग निकाल लेते लोग कितना भी संकट आ गए है कि नहीं वो कहता है उपाध्याय कि धर्म ध्यानवादी तुम्हारा कहना ठीक है क्या एक पदार्थ के साथ संबंध हो अन्य पदार्थ के आकार वृत्ति नहीं होती है ये भी तो समझ लो है नहीं जिस पदार्थ आकार वृत्ति होती है जिस पदार्थ के साथ इंद्रिय का संबंध होता है जिस पदार्थ के साथ इंद्रिय का, का संबंध होता है उससे उत्पन्न हुई वृत्ति तद विषेक भी होती है और उसके साथ जिसका तादात्म्य उस विषेक भी होती है यह नियम अतः घट के साथ इंद्रिय का संबंध है तो पटाकार वृत्ति नहीं होगी क्योंकि पट का घट का तादात्म्य नहीं है यदि पट का के साथ होता तो घट के साथ इंद्रिय का संबंध होने पर उससे घट के साथ पट भी वृत्ति का विषय बनता नहीं? और शुक्ति के साथ नेत्र का संबंध हुआ तो वो जो वृत्ति उत्पन्न होगी उसका विषय रजत बन सकता है क्योंकि रजत का शुक्ति, शुक्ति के साथ बराबर रज्जु के साथ नेत्र का संबंध हुआ तो उससे उत्पन्न होने वाली जो वृत्ति उस वृत्ति का विषय सर्प के साथ उस वृत्ति का विषय सर्प हो जाएगा क्योंकि सर्प का रज्जु के साथ तादात्म्य है बात समझ में आ रही है पंती देखिए मेरे यह शंका का यह समाधान है स्व संबंधते किसी पदार्थ के साथ संबंध होता है तो उसके साथ जिसका तादात में उसका उस भी क्या हो जाती है स्व संबंधते और स्व तादात में वाले से इंद्रिय संबंधते थे स्व गोचर वृत्ति हो गए वृत्ति का विषय स्व पद स्व मतलब कौन वृत्ति का विषय वृत्ति का विषय स्व है तो जिस पदार्थ को मिल गया ना जिस पदार्थ को विषय करने वाली वृत्ति हो गए तिस पदार्थ से इंद्रिय का संबंध तीस पदार्थ के तादात्म्य वाले से इंद्रिय का संबंध चाहिए बस वृत्ति का विषय जो बन रहा है उस पदार्थ के साथ इंद्रिय का संबंध हो चाहे उस पदार्थ का तादात्म्य जिसके साथ है उससे इंद्रिय का संबंध हो कोई दिक्कत नहीं पंक्ति तो देखिए जिस पदार्थ को विषय करने वाली वृत्ति हो इस पदार्थ से उस पदार्थ के साथ इंद्रिय का क्या संबंध अथवा तीस पदार्थ के तादात्म्य वाले से इंद्रिय का क्या संबंध चाहिए ब्रह्म वृत्ति के विषय सर्प रस्ताधिक है ब्रह्म वृत्ति के विषय कौन है सर्प और ता वृत्ति के विषय से तो नेत्र का संबंध नहीं हुआ उस वृत्ति का विषय जो सर्प उसके साथ नेत्र का संबंध नहीं है उस वृत्ति का विषय जो रजत उसके साथ भी नेत्र का संबंध नहीं है किंतु उस रज सर्प का तादात्म्य जिसके साथ है रज्जु के साथ है रजत का तादात्म्य शुक्ति, शुक्ति के, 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 स्थी के, स्थी। के साथ है और उस रज्जु और शुक्ति के साथ नेत्र का है क्या संबंध है और उससे उत्पन्न होने वाली जो वृत्ति उसका विषय सर्प और रजत भी बनेगा क्योंकि सर्प का तादात में रज्जु के साथ है रजत का तादात तादात्म्य शुक्ति के साथ है। मुक्ति के विषय से तो नेत्र का संबंध नहीं हुआ है परंतु के में वाले जो कौन रज्जु शुक्ति आदि तीन से नेत्र का संबंध हुआ है बात लगी कहे थे क्यों तादात फिर उनका सर्प का तादात में रज्जु के साथ क्यों है रजत का तादात में शुक्ति के साथ क्यों है इसलिए कि सर्प और रजत क्या है अध्यस्त है बराबर अध्यस्त का अधिष्ठान के साथ ऐसी होता है, है। अध्यस्त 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 सर्प है अधिष्ठान रज्जु है अतः सर्प का तादात्म्य रज्जु के साथ अध्यस्त रजत है अधिष्ठान शुक्ति है अतः रजत का तादात में शुक्ति के साथ अध्यस्त का अधिष्ठान से तादात में संबंध हो गए और सर्परस्तादिकन की अधिष्ठानता के अवच्छेद रज्जु शुक्ति होने ये क्या है अधिष्ठानता के अवच्छेद अधिष्ठान क्या रज्जु शुक्ति है किंतु सूक्ष्म दृष्टि से अधिष्ठान रज्जुपय चेतन है और शुक्ति चेतन चेतन अधिष्ठान किंतु अधिष्ठान चेतन का अवच्छेद करने वाली रज्जु है और शुक्ति है अत अवेदकता संबंध से अध्यस्त पदार्थ का अधिष्ठान रज्जु और शुक्ति भी है अतः उनके साथ अध्यस्त सर्प का तादात्म्य या रजत का में है यह बात और की अधिष्ठानता के अवच्छेदक क्या, क्या लिखाया गया ना अवच्छेद के आगे लिखिए रज्जु, रज्जु शुक्ति होने थे हो गया आगे, रज्जुशुक्ति आदि कभी सरप्रस्ता के अधिष्ठान कहिए अधिष्ठान कहे जाते क्योंकि वो अधिष्ठानता के अवच्छे सके याते सर्परस्तादिकन की तादात में वाले रज्जु शुक्ति आदिकन के संबंधते है कि नहीं याते सर्परस्तादिकन की तादात कौन रज्जु शुक्ति, शुक्ति। सर्परस्तादिकन की तादात में वाले रज्जु शुक्ति आदिकन के संबंधते रज्जु शुक्ति के साथ इंद्रिय का संबंध होने से आदिकन के संबंध संबंधते उत्पन्न हुई वृत्ति के सर्परस्तादिक भी विषय संभव है ठीक है ना और फिर जो तो दुष्टांत उदाहरण दिया था पूर्व पक्ष ने शंका करते समय उपाध्याय के लिए पूर्व पक्ष है ना पक्षी उन्होंने क्या दुष्टान दिया था घट घट से नेत्र के हो। तो होती, होती है या नहीं होती है ना तो उत्तर देंगे नहीं होगी वृत्ति क्यों घट और पटका तादात्म्य नहीं है घट में पटका तादात में नहीं या घट इंद्रिय के संबंध थे घट का इंद्रिय के साथ संबंध होने पर इंद्रिय के संबंध थे उत्पन्न हुई वृत्ति पट गोचर होवे नहीं इस रि से एक पदार्थ के संबंध थे उत्पन्न हुई वृत्ति बराबर एक पदार्थ के संबंध से उत्पन्न हुई जो सकल पदार्थ गोचर होवे नहीं ठीक आगे ब्रह्म से भिन्न किसी एक पदार्थ में सकल का तादात्म्य नहीं है तो बोलेंगे फिर ब्रह्म में तो सबका तादात्म्य है ना तो ब्रह्म के साथ इंद्रिय का संबंध हो जाए तो सब पदार्थ का हो हो चाहिए फिर क्योंकि के साथ सब का क्या है और सभी पदार्थों का और अध्यस्त का अधिष्ठान के साथ में, क्यों है? सब में होता है तो ब्रह्म से भिन्न किसी एक पदार्थ में सकल का तादात्म्य नहीं और ब्रह्म में सकल पदार्थ का तादात्म्य है परंतु ब्रह्म असंग तासे इंद्रिय का संबंध संभव ही नहीं दिक्कत ही है ब्रह्म कैसा है यदि ब्रह्म के साथ इंद्रिय का संबंध हो पाता कितनी बढ़िया बात होती बस सर्वज्ञ हो जाते सब लोग परंतु ब्रह्म संग है तासे इंद्रिय का संबंध संभव ही नहीं लग गया याते एक पदार्थ से इंद्रिय के संबंध वृत्ति हुया सर्वज्ञता की आपत्ति नहीं एक पदार्थ का वृत्ति हुई तो सभी पदार्थ का वृत्ति हो जाए तब तो सर्वज्ञ हो जाएगा ऐसा जो तो दोष दिया था वो दोष अब अभा हाँ। हमारे, हमारे मत में आएगा नहीं ऐसा बोल रहा है कौन या यादार्थ से इंद्रिय के संबंध की वृत्ति हो या सर्वज्ञता की आपत्ति नहीं लग गया धर्मी ज्ञानवादी के मत में सर्वपरस्ताधिक ने धर्मी ज्ञानवादी के मत में क्या है नेय कौन सर्वरस्ताधिक और इनके ज्ञान ज्ञान का ज्ञान yes. दोनों अविद्या के परिणाम है दोनों शब्द दोनों अविद्या के परिणाम है लग गया ये धर्म विज्ञानवादी के मत में हुआ फिर उपाध्याय के मत में क्या है उपाध्याय के मत में सरपरस्ताधिक तो अविद्या के परिणाम है विषय सरपरस्त अविद्या के क्या है और तीन का ज्ञान उत्तरिति से अंतकरण का परिणाम है वो अविद्या का परिणाम अंतकरण का परिणाम है ज्ञान किन तो के मत में उपाध्याय के मत में और तीन का ज्ञान उत्तरिति से अंतकरण का परिणाम है लगे इतना वह अंतकरण का परिणाम इंद्रिय संबंधते होवे है या त्या इंद्रिय है और वह अंतकरण का परिणाम इंद्रिय के संबंध से क्योंकि इंद्रिय का संबंध हुआ रज्जु बराबर या शक्ति के साथ इसलिए अंतकरण का परिणाम हुआ ठीक वह अंतकरण का परिणाम इंद्रिय संबंधते हो गए या क्या इंद्रिय गए इस रीति से सर्परस्ता अधिक मिल गया इस रीति से सर्परस्ता अधिक नेत्र संयोग के अभाव हो जाए सर्परस्ता अधिकों के साथ नेत्र का संयोग न होने पर भी नेत्र संयोग के अभाव हुआ भी रज्जु शुक्ति आदि करते है कि नहीं रज्जु के साथ है ना शुक्ति के साथ है क्या नेत्र का संयोग रज्जु शुक्ति आदि करते दुष्ट नेत्र संयोग जन्य दुष्ट मतलब दोष से युक्त नेत्र संयोग जन्य चाक्षुष भ्रम वृत्ति के विषय सर्परस्ता दिखे दूषित नेत्र का संबंध रज्जु के साथ उससे अंतकरण का परिणाम मृत्यु उत्पन्न होती है ज्ञान, किंतु उसका विषय सर बराबर दूषित नेत्र का संबंध होता है शुक्ति के साथ उससे अंतकरण का परिणाम रूप ज्ञान उत्पन्न होता है किंतु उस ज्ञान का विषय शुक्ति नहीं किंतु शुक्ति उपय चेतनस्था विद्या का परिणाम जो रजत वो रजत विषय बन जाता है ऐसा ये मत है किसका उपाध्याय का दुष्ट नेत्र संयोग जन्य चाक्षुष वृत्ति के विषय यह उपाध्याय का मत है बराबर चक्षुषा सर्पम पश्या चक्षुषा रजित पशा या अनुव्यवसाय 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 सर्परस्तादि गोचर मतलब तो सर्परस्तादि को विषय करने वाला सर्परस्तादि गोचर भ्रमरूप चाक्षुवृत्ति ही सिद्ध हो गए रज्जु शुक्ति आदि गोचर इदम आकार प्रमावृत्ति में अभिव्यक्त साक्षी गोचरता धर्मी ज्ञानवादी माने ताकि अनुव्यवसाय अनुव्यवसाय का विरोध हमारे मत में नहीं है उपाध्याय बोल रहा है धर्मी ज्ञानवादी को दिक्कत होगी हमारे मत में क्यों दिक्कत नहीं है तो बता दिया ना उन्होंने क्या कि अनुव्यवसाय देवी सर्परस्ता आदि गोचर भ्रमरूप चाक्ष है भ्रमरूप चाक्ष के विषय कौन सर्परस्ता है इसलिए अनुव्यवसाय वैसा होगा चक्षुषा किंतु कि ज्ञानवादी क्या दिक्कत इसलिए होगी क्या क्यों कि सर्प अधिकार सर्प रजत का प्रकाशन साक्षी करता है, है कि नहीं वो अविद्यावृत्ति है से उत्पन्न नहीं हुई सर्प को और रजत को विषय करने वाली जो अविद्या की वृत्ति अंत करण पर चेतन अविद्या का परिणाम ध्यान ब्रह्म ध्यान ब्रह्म वृत्ति उसका विषय है कौन सर्प रजत और वो वृत्ति चक्षु से उत्पन्न नहीं हुई है तब चक्षुषा सर्पम पश्चा ऐसा व्यवसाय धर्मी ध्यानवादी के यहां नहीं होना चाहिए रज्जु शुक्ति आदि गोचर उनको विषय करने वाली इदम आकार प्रमा में अभिव्यक्त कौन साक्षी अभिव्यक्त मत प्रकट साक्षी गोचरता साक्षी की विषयता सर्वप्रस्तादिक धर्म ज्ञानवादी माने ताके मत में ताके मत में धर्म ज्ञानवादी के मत में उक्त अनुव्यवसाय का क्या होगा विरोध उक्त अनुव्यवसाय चक्षुषा सर्व पश्चामी चक्षुषा पश्चामी इस अनुसा की संगति उनके नहीं लगती होगा इतना चलिए फिर ये हो गया भाई उनतीस नंबर का शीर्षक पूरा हुआ अब आगे चलिए तीस नवंबर का शीर्षक धर्मी ज्ञानवादी करी अध्यास में परंपरा से नेत्र का उपयोग और उपाध्याय में साक्षात उपयोग ठीक है अब धर्मी ज्ञानवादी क्या कहते अरे भाई नेत्र का है नहीं आध्यास का विषय जो रजत सर्प उसको जानने के लिए नेत्र का साक्षात तो उपयोग बने ना हो किंतु परंपरा से उपयोग है ना इसलिए चक्षुषा सर्प पश्चामी इत्यादि जो अनुव्यवसाय है क्षुषा रजतम पश्चा इत्यादि जो अनुव्यवसाय है उसके साथ कोई विरोध नहीं बोलेंगे कैसे चक्षु से जानते हो क्या सर्प को रजत नहीं सर्प और रजत को चक्षु से नहीं जानते साक्षी जानता है तो भी परंपरा से उपयोग है किसका चक्षु का इसलिए अनुव्यवसाय हो जाता है कोई दिक्कत नहीं ऐसे उत्तर देते कौन धर्मी ज्ञान वाणी धर्मी ज्ञान वाणी परंपरा से नेत्र का उपयोग उपाध्याय के साक्षात ठीक देखो भाई जो इस से धर्म ज्ञानवादी द्यान, कहे ऊपर आरोप दिया ना उसने धर्म के मत पर अब धर्म ज्ञानवादी उसका उत्तर देने का प्रयास कर रहे जो यदि इस रीति से धर्म ज्ञानवादी कहेंगे क्या सर का प्रकाश तो साक्षी रूप है सर्परस्तादिक का प्रकाशन कौन रहा है कौन कर रहा है साक्षी बराबर सर्परस्तादिकन का प्रकाश तो साक्षी रूप है परंतु अभिव्यक्त साक्षी से ही दिन का प्रकाश हो गया है साक्षी दो प्रकार का अभिव्यक्त अनाभिव्यक्त अभिव्यक्त मतलब प्रकट अनावृत्तम अभिव्यक्त को क्या कहेंगे दूसरे शब्द में अनावृत स्पष्ट वो प्रकाशन कर अवृत्त साक्षी प्रकाशन नहीं करता है परंतु अभिव्यक्त साक्षी से ही दिन का प्रकाश हो रहे या साक्षी की अभिव्यंजक इदम आकार नेत्रजन्य होनी थे और साक्षी की अभिव्यंजक कौन है इदम आकार वृत्ति है बराबर और वह इदम नेत्रजन्य है बराबर नेत्रजन्य इदम फिर इदम में अभिव्यक्त होता है कौन साक्षी फिर वो प्रकाशन करता है किसका सर्वरजत का तो सर्परजत का प्रकाशन डायरेक्ट साक्षा साक्षी से हो रहा है किंतु तो साक्षी को अभिव्यक्त करने के लिए चाहिए कौन आकार वृत्ति चक्षु के द्वारा जन अत भ्रम हो जाता है कि मैं चक्षु के द्वारा सर्प को देख रहा हूं किंतु तो सर्प का प्रकाशन चाक्षु वृत्ति से नहीं होता है अविद्या वृत्ति से होता है ठीक परंतु अभिव्यक्त साक्षी से ही तीन का प्रकाश हो है या फिर साक्षी की अभिव्यंजक मिल गया इदमाकार वृत्ति नेत्रजन्य होने ते लग गया परंपराते सर्वपरस्ताधिकन के साक्षिकन के साक्षी रूप प्रकाश में नेत्र का उपयोग है परंपरा से सर्वपरस्ताधिकन के साक्षी रूप प्रकाश में सर्वपरस्ताधिकन का जो साक्षी रूप प्रकाश ज्ञान उसमें उपयोग है किसका नेत्र का किंतु कैसा परंपरा परा पराते परंपराते सरप्रस्तादिकन के साक्षुर प्रकाश में नेत्र का उपयोग है याते सरप्रस्तादिकन के ज्ञान में चाक्षुत्व व्यवहार हो गए चाक्षुष्ण होने पर भी चाक्षुत्व व्यवहार हो जाता है क्योंकि परंपरा से नेत्र का उपयोग है याते सरप्रस्तादिकन के ज्ञान में चाक्षुत्व व्यवहार होवे लग गया याते धर्मी ज्ञानवादी के मत में सर्प्रस्ता दि कनकू साक्षीवास्यता माने भी है सर्प्रस्तादी कैसे साक्षीवा ऐसा मानने पर भी उक्त अनुव्यवसाय का विरोध नहीं चक्षुषा सर्पम पश्चा चक्षुषा पश्यामि इस अनु अनुव्यवसाय के साथ विरोध नहीं है किनका धर्मी ज्ञानवादी का ये भी ये उत्तर दे दिया लगा इतना आगे चलिए अब उपाध्याय बोल रहा है यह कथन भी असंगत है कौन कहता है वो बात है, है।, है। काहे थे उक्त स्थल में तो उक्त स्थल शुक्ति राजा प्रज्य सर्प वापर तो परंपरा से नेत्र का उपयोग होने थे कोई बात नहीं परंपरा से उपयोग हुआ पर किसका नेत्र का इसलिए तुम संगति लगा सकते हो किसकी अनुयायसी की बराबर किंतु ऐसा भी हम उदाहरण दिखाएंगे कि जहां किसी प्रकार से नेत्र का उपयोग हो ही नहीं सकता तब वापर कैसा करोगे कौन कहता है पंक्ति देखिए यह कथन भी असंगत है कहे थे उक्त स्थल में तो परंपरा से नेत्र का उपयोग होने दे साक्षत व्यवहार का निर्वाह कहा तथा शंख में पीत ब्रह्म हो गए तथा परंपरा से भी नेत्र का उपयोग संभव नहीं है कि नहीं शंख में वक्त बताए ब्रह्म किसका पीत ब्रह्म का वहां पर पीत ब्रह्म होने के पहले इधमा का वृत्ति है कि नहीं मानना पड़ेगा इन तुमको उपाध्याय को सॉरी धर्मिंदानवादी तो वो इधमा का वृत्ति चक्षु के संबंध से होगी तो अधिष्ठान शंक है अधिष्ठान तो शंक के साथ चक्षु का संबंध मानना पड़ेगा कौन से शंक शंक के साथ चक्षु का संबंध होता है बताओ शुक्लुर विशिष्ट शंक के साथ नेत्र का संबंध मानोगे आध्यास नहीं हो पाएगा। पीत विशिष्ट शंख के साथ नेत्र का संबंध मानेंगे तो वही भ्रम है ठीक है ना भ्रम के लिए कारण होगी बोलेंगे फिर श्वेतता पीतता से रहित केवल शंख के साथ नेत्र का संबंध हो नहीं सकता क्योंकि नेत्र का संबंध रूपवान पदार्थ के साथ होता है समझ में आया फिर जहां पीत भ्रम होता है शंख में वहां पर परंपरा से भी तुम चक्षु का संबंध सिद्ध नहीं कर सकते हो कौन कह रहा है उपाध्याय समझ में आ रही पंक्ति को देखिए बांख में पीत भ्रम होवे ता परंपरा से भी नेत्र का उपयोग संभव है रूप बिना केवल शंख में तो नेत्र की योग्यता नहीं रुक कोई रूप नहीं लेना केवल शंख का ज्ञान हो सकता है क्या नेत्र के द्वारा नहीं हो सकता है केवल में तो नेत्र की योग्यता नहीं ना रूप विशिष्ट में कहे तो शंख के शुक्ल रूप का ग्रहण होवे तो पित्त तक अध्यास होवे नहीं तो क्योंकि अधिष्ठान का अध्यस्त पितृ विशिष्ट में नेत्र की योग्यता माननी होगी फिर नेत्र के द्वारा संबंध हो रहा है किसके साथ पितृ विशिष्ट शंका के साथ यह मानना पड़ेगा इस कारण पितृ विशिष्ट में पितृ विशिष्ट शंख में नेत्र की योग्यता माननी होगी सो धर्म धर्मी ज्ञानवादी के मत में संभव नहीं है क्योंकि वही क्या है अध्यक्ष पहले ही दमा कर ज्ञान चाहिए ना वो तो सिद्ध ही नहीं हो रहा है फिर धर्मी ज्ञानवादी के मत में संभव है में तो नहीं पदार्थ में आंद्रिय तत्व इंद्रिय जनव नहीं है यह तो उनका सिद्धांत है धर्मी ज्ञानवादी का अध्यस्त पदार्थ में आंद्रिय तत्व नहीं यह धर्मी ज्ञानवादी मत है लग गया या प्रकारते रूप विना, केवल शंक ज्ञान में बराबर रूप के बिना केवल शंक ज्ञान में वा रूप विशिष्ट शंख ज्ञान में नेत्र का उपयोग संभव है शंक से दूषित नेत्र का संबंध ही वह नेत्र का है ना उसके पहले लिखिये दूषित आरोपाध्याय के मत में शंख से शंख के साथ दूषित नेत्र का संबंध ही पितृवाध्यास का हेतु तो है कोई दिक्कत नहीं उपाध्याय क्या दूषित नेत्र का संबंध हुआ शंकर के साथ पितृ का अध्यास हो है कि नहीं अधिष्ठान के साथ इंद्र का संबंध होता है अध्यास हो जाता है संबंध है पितृवाध्यास का हेतु तो है सो नेत्र का संबंध बराबर रूप रहित केवल शंक से वहां शुक्ल रूप विशिष्ट से संभव और के मत में नेत्र का संबंध शंख के साथ होगा कैसी शंख के साथ रूप रहित केवल रूप के साथ में, शंकर कैसा होगा दोष होने की का तो श्यार्थ श्यार्थ के कारण दोष का सामर्थ्य तो रूप रहित केवल से अथवा रूप विशिष्ट के साथ नेत्र का संबंध हो जाता है अध्यास होने में कोई दिक्कत नहीं उपाध्याय किया ये उपाध्याय ने अपनी बाजू पुनः दृढ़ कर दी ठीक फिर आगे धर्म ज्ञानवादी करी शंख का अनध्यास और उपाध्याय करिता का अनुवाद और दोष ये इकतीस नंबर का शीर्षक चलने वाला है और लंबा है अतः तो उसका विचार हम लोग भारत में करते हैं ओम पूर्ण मद पूर्ण मिदम पूर्णा पूर्णमुदेवशिष्य ओम शांति शांति शांति